अभी तक बस रटी रटाई बातें कहते हैं कि हमारे हैं, पर एक दिन हृदय बोल पड़े। हृदय कहने लगे कि राधा कृष्ण प्राण मोरा जुगल किशोर। अपना हृदय में भाव आ जाए तो समझ लेना पड़ेगा कि श्री प्रभु ने हमको अपना लिया है। लेकिन ये भी कम बड़ी बात नहीं है। कहीं ना कहीं उन्होंने अपना माना है, तभी अपनी लीलाओं से, अपने नाम से हमें जोड़ा है। अन्यथा कितने जीव संसार में कहां से कहां भटक रहे हैं। उनमें से हमें भगवान ने चुन करके अपने आप से पहचान कराई है। यही भगवान की सबसे बड़ी कृपा है।